घुमका के ग्राम बरबसपुर में लगातार 2 दिन से बारिश के कारण चल रहे मनरेगा कार्य प्रभावित हुआ है, जिसके चलते किसानों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ा। बता दें कि किसान मनरेगा में ही काम कर अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। ऐसे में काम बंद होने से किसानों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं मौसम खुलते ही मजदूरों के चेहरे पर उम्मीद की मुस्कान दिखाई दी। उम्मीद की जा रही है कि मौसम ठीक होने के बाद एक बार फिर मनरेगा का कार्य शुरू किया जाएगा।